सो हेलो, आज आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज आपको हम बताने वाले हैं कि हम लोग प्रकाश नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग प्रकाश नाम का रिंगटोन बनाने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करते ही आप लोग इस वेबसाइट पर आ गए। इस वेबसाइट पर आने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे लिखा है इंटर योर नेम, हम यहाँ पे अपना नाम लिख देना होगा। यहाँ पे अपना नाम लिख देते हैं प्रकाश जी, PRAKASS, प्रकाश ये लिख दिया। और नीचे यहाँ पे नीचे दिया है, यहाँ पे लिखा है चूज टेक्स्ट मैसेज। हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते हैं, बहुत सारा लिखा है प्लीज पिक अप द फोन समवन कॉलिंग यू हैव अ कॉल। तो आप इसमें सेलेक्ट नहीं करना चाहते, अपने मन से सेलेक्ट करना चाहते हैं जो बोलेगा। तो यहाँ पे लिखा है ऐड योर कस्टम मैसेज, हमें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना हमें यहाँ पे लिख देना होगा। जैसा लिख देते हैं, आपका फ़ोन बज रहा है, आपका फ़ोन बज रहा है। और नीचे दिया सेलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक, हमें इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे लिखा है फ़ोन बेल मैसेज टोन रूम, यहाँ पे जो सिलेक्ट करना चाहते हैं वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आईफोन रिंगटोन पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे लिखा है मेक रिंगटोन, हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही हमारे जनरेटिंग होने लगेगा और थोड़ा सा लोडिंग लेगा। जैसा कि हम इसे लोडिंग लेने देते हैं और यहाँ पे देखिए हमारा रिंगटोन बन के तैयार हो चुका है। जैसे देख सकते हैं दोस्तों, हमारा रिंगटोन बन चुका है। तो चलिए फटाफट इसको सुन लेते हैं कि कैसा बना है हमारा रिंगटोन। हम आवाज़ तेज कर देते हैं। प्रकाश जी आपका फोन बज रहा है। प्रकाश जी आपका फोन बज रहा है। दोस्तों बोल रहे प्रकाश जी आपका फ़ोन बज रहा है और उसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा है डाउनलोड MP3, हम इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करते जैसे ही देखिए दोस्तों, तुरंत हमारा डाउनलोड हो जाएगा। देखिए नोटिफिकेशन भी आएगा कुछ देर बाद। मैसेज आने में टाइम लग रहा है, कोई बात नहीं। प्रकाश जी आपका फोन बज रहा है। दोस्तों ये बज ही रहा है और इसको अब डाउनलोड MP3 पे कर देंगे तो डाउनलोड आएगा। जैसा बीच से हम कट कर देंगे। जैसा दोस्तों डाउनलोड हो चुका है, चलिए अपने डाउनलोड मैनेजमेंट पे जाकर देख लेते हैं कि डाउनलोड हुआ है कि नहीं। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है ये डाउनलोड किया अभी सुन लेते हैं कैसा है। प्रकाश जी आपका फोन बज रहा है। प्रकाश जी आपका फोन बज रहा है। ऐसा दोस्तों बोल रहे प्रकाश जी आपका फ़ोन बज रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो करने और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।